हाय फ्रेंड्स। जैसे ही मौसम ठंडा होने लगता है इम्यूनिटी मानो लो होने लगती है। तब जुकाम और खांसी लगता है पीछा ही नहीं छोड़ रही है। तो ऐसे में ये होममेड काढ़ा की रेसिपी आपकी काफी हेल्प करेगी। पैन में पानी को बॉईल होने रखेंगे और उसमें ऐड करेंगे तुलसी पत्ता, तेज पत्ता, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, अजवाइन, एक चुटकी हल्दी, ग्रेटेड किया हुआ अदरक, काला नमक और थोड़ा सा गुड़। सारी चीजों को अच्छे से उबालेंगे जब तक काढ़ा अपना आधा ना हो जाए और गर्मा गर्म हम लोग सर्व करेंगे।